हेलो। हेलो दामाद जी। हाँ बोलिए। कल आपके साले के लिए लड़की देखने जा रहे हैं। हाँ हो सके तो आप भी चलिए ना। नहीं, आप ही लोग देखाओ, मेरा तो खुद का डिसीजन गलत हुआ पड़ा है। दिन विचों तेरे लिए टाइम कढ़ के करदा मैं प्रॉमिस मिलने आऊंगा। मैनू पता है तू फैन सलमान। हाँ हाँ प्यार के बुखार को 106 डिग्री पहुंचाएंगे। ठीक है ठीक है। और लिट्टी चोखा खाएंगे, यूपी में बस जाएंगे। ठीक है। बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा। तेरे इस चलने पे मैंने कुछ लिखा है, पब्लिक को दे दूंगा ज्ञान तेरा। ओ मैडम जी मैं तेरा भाई नहीं है, धीरे चल कोई घाय नहीं है।